आज हम चिकन टिक्का तवा मसाला बनाएंगे। उसके लिए हम सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे 1.5 टीस्पून, धनिया पाउडर 1.5 टीस्पून, ज़ीरा पाउडर 1.5 टीस्पून, चिकन टिक्का मसाला 1 टीस्पून, नमक हस्बे जायका, सौंफ मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। फिर मैरिनेशन के लिए रख देंगे। आधे घंटे के लिए इसको हम रख देंगे रेस्ट पे। इसके बाद हम इसको बनाएंगे। चिकन मैरिनेट किया हुआ 1 घंटा हो गया। अब हम तवे पे सबसे पहले घी डालेंगे 1 कप घी। जब गर्म हो जाए तो इसमें चिकन डालेंगे। चिकन के साथ ही 2 बड़ी इलायची, तो चिकन का स्मेल गुड हो जाए। इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे। अच्छी तरह भूनेंगे इसको, भून जाए फिर इसमें बाकी मसाले थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट हमने बताया था, आधा चम्मच की करी वो भी डालेंगे। चिकन अच्छी तरह भुन गया। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के कवर करेंगे ताकि चिकन अच्छी तरह टेंडर हो जाए। तो एक दफ़ा मिलाएं। अब इसको हम कवर करेंगे अच्छी तरह गल जाए। तकरीबन 10 मिनट हम इसको कवर करके पकाएंगे हल्की आंच में। ढक्कन रख के हमने तकरीबन 10 मिनट इसको पकाया। ये अच्छी तरह गल चुका है चिकन। और अब हम इसमें टमाटो पेस्ट डालेंगे। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। सब्ज़ मिर्च डालेंगे। इसको भी अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरह भुनना है। टमाटो पेस्ट को भी चिकन के साथ अच्छी तरह भुन जाए। जब मसाले से घी अलहदा हो जाए
पहले बन गया है। फिर इसके बाद हम इसमें दही डालेंगे। टमाटो पेस्ट के साथ चिकन अच्छी तरह पक गया है। टमाटो पेस्ट के साथ घी भी अलग हो गया, बिल्कुल तैयार हो गया है चिकन तवा मसाला चिकन बोटी। अब हम इसमें दही डालेंगे। दही को अच्छी तरह पकाएंगे। जब दही का पानी खुश हो जाए तो फिर ये चिकन रेडी है। बाकी जो मसाले हैं, थोड़े से हरे मसाले, वो हम बाद में डालेंगे। चिकन तो बोटी मसाला तैयार हो गया है। इसमें क्रीम डालेंगे 2 चम्मच। इसको हल्का सा मिलाएंगे। हरी मिर्ची, थोड़ा सा हरा धनिया, कसूरी मेथी, कटे हुए अदरक, काली मिर्च। चिकन तवा मसाला बिल्कुल रेडी हो गया। लेमन का रस डालेंगे। डिश आउट के करके बताएंगे। इसका फाइनल लुक। अगर रेसिपी पसंद आ जाए तो फैमिली मेंबर और दोस्तों के साथ शेयर करें। काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और रेसिपी पसंद आ जाए तो घर वालों के लिए बना दें। बस।